बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों कैसे हैं जी? उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। तो आज यहाँ पे लॉक्स का काम चल रहा है, ये दिखाएंगे वीडियो। देखते हैं कि एक आदमी है तो कितना टाइम लगाते हैं लॉक पे। तकरीबन 10 से 15 मिनट तो एक लॉक पे लग जाता है। तो यहाँ पे 12 लॉक हैं जो लगाने वाले हैं। तो ये भी इसके हैंडल ये वाले, और ये डोमस कंपनी का लॉक हम यूज़ करते हैं। और साथ में ये टी के ऊपर भी डी यानी डोमस लिखा होता है। और साथ में ये मशीन का असल फंक्शन ये मशीन का होता है, और ये स्पिंडल इसका। और उसके बाद में ये हैंडल भी अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए, क्योंकि ये जल्दी ख़राब हो जाते हैं अगर अच्छी क्वालिटी नहीं होगी। तो ये अभी कंप्लीट हो चुका है। तो अंदर से इसको चेक कर रही हैं, लगा के लॉक बराबर लग गई है। तो ये है जी। और बाथरूम के जो लॉक होंगे वो होंगे दूसरे, ये की वाले वो भी लॉक होंगे, क्योंकि इसमें होता है कि बाद वक़्त बच्चा अंदर से वो बंद कर दे तो उसके लिए प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ ये इन्होंने लगा दी है। ये तो ऑलरेडी पुराना है, ये भी डोमस के लगा हुआ है, ये वाले जो लॉक है। तो ये तो ऐसे इसको पहले बंद करेंगे और फिर यहाँ से की से लॉक कर देंगे। तो ये चार बच्चे हैं छोटे घर में, इसलिए ये की वाला लगाते हैं। जो दूसरा होता है खाली ऐसे मूव करने से बंद हो जाता है बाथरूम के लिए, वो लॉक नहीं लगा रहे हैं यहाँ बाथरूम्स में। तो ये अभी इसकी दोबारा से कुछ सेटिंग कर रहे हैं, कहीं पे बराबर बैठा नहीं है, जिसकी वजह से इसको थोड़ा लूज़ करके तो फिर इसका स्क्रू टाइट करेंगे। तो ये काफ़ी टेक्निकली ये भी होती है कि हर एक आदमी को ये नहीं होता कि जो भी लगा सकते लाजम, ये उस्ताद का काम है लॉक लगाना। तो रहिएगा हमारे साथ, दिखाते हैं आपको ये लॉक का प्रोसेस। क्योंकि पहले जो वीडियो में आपने देखा एलुमिनियम का ये पूरा काम हुआ, तो आज लगा रहे हैं इसके लॉक एलुमिनियम का, और उसके नेट वगैरह ये थी वो कंप्लीट की थी। तो अभी इसमें लॉक फिट करने का, तो लॉक जब फिट हो जाएंगे तो इसका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं ये 2 डोर। इसके ये साइडें यहाँ से वो कटिंग करते हैं इसको, ये एलुमिनियम की ये जो बनी हुई डिकोर सी अंदर, तो इसको कटिंग करके फिर इसको लगा देते हैं। अभी इसके ऊपर से ये इन्होंने ये कवर इसका लगता है यहाँ पे, इसको वो लगाएंगे तो थोड़ा देखने में भी अच्छा लगता है। ये इस साइड में जैसे ये किए, तो इसका कवर नहीं लगाएंगे तो फिर देखने में थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा। तो ये भी इसका ये पूरा डोमस का है। डोमस कंपनी मैं आपको जो बता रहा हूँ, इसमें क्या होता है कि लॉक तो बहुत ही मुख्तलिफ़ क्वालिटीज़ आ रही होती हैं, आप लगाएं तो काम चलता रहता है। लेकिन ये इसकी अच्छी है, थोड़ी लुक भी अच्छी है और चलता भी देर पर है। तो अभी विला में देखते हैं, शुरू किया हुआ इन्होंने काम इसका। यहाँ पे इसके ये जो लॉक का कलर दूसरा है, ये ब्लैक कलर के लॉक हैं, इस साइड में लगा दें। तो ये लग चुके हैं जी इधर, ये देखें, ये भी मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। यहाँ ये हुआ, और फिर इसको आप ऐसे करेंगे तब ये लॉक हो गया दरवाज़ा। तो ये उसके स्पिंडल, इसका भी पूरा ये स्पिंडल भी अगर आप आम चाइना वगैरह के लगाएंगे तो ये जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो ये भी डोमस की लगवाएं, जो भी लगवाते हैं तो अच्छा रहता है। तो अभी ये जो हैंडल है इसकी ब्लैक मशीन, तो इसकी फिर जो पीछे से जो कलर आ रहे हैं, तो इसको अगर आप ये कलर सेम करना चाहें तो ऊपर से वो कलर हो जाता है, लेकिन ये ऐसे ही रहेगा। साइड में भी
ये लग चुके हैं। 2 डोर उधर, 2 3 4 और 5 6 डोर तकरीबन लग गए हैं इनको। अभी 1.5 आवर तो हो गया है। एक आदमी है लगाने वाला, तो ये अभी मजलिस में ये भी लग चुका है जी। यहाँ पे इसको ऐसे बंद करेंगे और लॉक करना है तो फिर यहाँ से 1 इसकी ये होती है, 2 नहीं इसको करना पड़ता है एक ही दफ़ा है। एलुमिनियम का अगर वुडन होता है तो 2 दफ़ा लॉक होता है। ये आगे आएंगे तो ये 3rd डोर है इसका। ये इसका भी अल्हम्दुलिल्लाह ये लग चुका है। इसको स्टॉपर यहाँ लगाएंगे। अगर स्टॉपर नहीं लगाएंगे तो ये इसका जो हैंडल होता है ना, ये वॉल के साथ लग के तो ये टूट भी जाता है। बाज़ औक़ात जल्दी से खोला और साइड में ऐसे जाके लगा। स्टॉपर इंशाल्लाह लगाएंगे तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। इसके स्टॉपर लगाने का जो तरीका है, डोर स्टॉपर इसको बोलते हैं, तो पीछे लगते हैं। अभी इस साइड में ये 4 डोर एक ही जैसे थे, इनका ब्लैक लगा रहे क्योंकि वाइट इसमें लगाते तो ये देखने में अच्छा नहीं था। इसको ये होल्ड कर रहे हैं इसी हिसाब से। ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਕਵਰ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਵਰ ਹੈ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੋਗੇ ਸਾਨੂੰ ਦਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕਵਰ ਹੈ। ਇਹ ਜੈਮਨੇ ਦਾ ਕਵਰ ਹੈ। ਜੇ ਕਹੋਗੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਹੈ। ਉਹ ये दूसरे नहीं वाइट ਜਿਹੜਾ दूसरा वाइट ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜੇ ਨਾ ਕਿਹਾ ਲਾ ਦਾਂਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਉਹ ਦੇਖੋ ਨਾ ਉੱਤੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲਾ ਅਸੀਂ ਲਾ
स्क्रू नहीं ला रहे जेड़ा प्लेन वाला प्लेन वाला उधर चला गया ये इधर नहीं पकड़ नहीं कोटर नहीं ना वो तो काउंटर वाला स्क्रू तो ये जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे डोर्स का जो था ये देखें लॉक्स का ये अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और पूरा इसके अंदर इसकी सेटिंग जहाँ पे भी कोई रहती थी वो की है। तो ये भी यहाँ पे इसको करेंगे तो ये डोर बिल्कुल ऐसे लॉक हो गया। ठीक है जी, इसके डोमेस के ये हमने ग्रीस के हैं, ये लॉक ब्रांड ग्रीस का है। और इस साइड में भी ये सर्विस ब्लॉक में 3 डोर थे हमारे, ये एक नया डोर लगा है। तो जैसे ही ये पेंटिंग वर्क पूरा जब फिनिशिंग हो जाएगा, ऑलमोस्ट हो गया है, बस क्लीनिंग है, ये त्रिशूल वगैरह लग जाएंगे, डस्टिंग का काम। तो फिर ये ऊपर जो पेपर लगा हुआ है ये इसके प्रोटेक्शन के लिए है कि इसको स्क्रैच वगैरह ना पड़े। तो ये ऐसे करके पूरा ये उतार दिया जाएगा जैसे ये कंप्लीट होगा। तो इसमें अभी यहाँ पे हमारे 2 डोर आ रहे थे और एक बाथरूम में सर्विस ब्लॉक में, तो उसका डोर पेंडिंग था।
इसलिए वो लगाया नहीं था कि उसमें अभी टाइल लगने वाली थी, उसकी फ्रेम में अंदर पहले वुडन फ्रेम लगी हुई थी तो निकाल के तो ये लगाई है। यहाँ पे आप देखें तो सिलिकॉन इसकी रहती है, ये थोड़ा सा गैप आपको जो नज़र आ रहा है ना, तो इसकी सिलिकॉन रहती है। सिलिकॉन अभी वो थोड़ा उनका काम बाकी है, शायद सिलिकॉन लेके नहीं आए थे तो ये लग चुकी है। तो ये जो जगह गैप आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे, ऊपर से बिल्कुल ज़ीरो है और नीचे से थोड़ा सा गैप है। ये क्या फ़र्क आता है? ये आता है जैसे जब बनाते हैं ना इसको, ये प्लस्तर करते हैं, प्लस्तर वाले की ये मिस्टेक होती है कि ऊपर गैप ज़ीरो है और नीचे से इतना गैप जो है 5 मिली या आधा सेंटी कितना भी आ रहा है, तो ये नहीं आना चाहिए। अंदर साइड में तो इसकी वो ये कॉर्नर लग जाता है तो कॉर्नर में वो गैप कवर हो जाता है और बाहर साइड में तो कवर नहीं आता। तो जिस साइड में कॉर्नर आएगा और इसका लॉक भी रहता है, इसलिए उन्होंने सिलिकॉन भी छोड़ी है और इसका लॉक भी लगाने वाला है पेंडिंग। शायद आज संडे है तो छुट्टी है तो कल ये भी कंप्लीट होगा। तो चलते हैं इसमें विला में जी। तो विला में आए हैं तो यहाँ पे 4 डोर ये एक ही कलर के इस डिज़ाइनिंग के लगाए हैं। ये ओनर की रिक्वायरमेंट्स थी, ऊपर उनका एक डोर ऐसा लगा हुआ था तो सेम ये एलुमिनियम ये डोर है और ये इस तरह इसमें कलर ये चॉकलेटी कलर है, इसको मैरून कलर बोलते हैं कि क्या बोलते हैं, अंदर ही है। तो ये इसका ये लॉक का था, मैंने उनको कहा कि ये लॉक के ऊपर जो ये स्पिंडल है ना ये वाला, इसके ऊपर आपने लाजम ये कवर ज़रूर लगाना है, वैसे लगा हुआ अच्छा नहीं लगता। तो ये लॉक डोर की एक साइड में प्राइस और उसकी क्वालिटी और लॉक की एक साइड में क्वालिटी, ये दोनों बराबर होती हैं। अगर डोर आप अच्छा लगवा लें और उसके बाद में लॉक अच्छा ना लगे तो समझो डोर किसी काम का नहीं है। तो इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि लॉक अच्छी क्वालिटी का लगवाना चाहिए। और उसके बाद ये भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, इसका लॉक भी, हैंडल, हर चीज़, ये इसका कवर स्पिंडल के ऊपर। फिर यहाँ पे आ जाएँ तो ये 3rd डोर है, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह पहली स्टार्टिंग में इस वीडियो में मैंने आपको दिखाया था जब ये लग रहे थे, तो अभी ये कंप्लीट हो गए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये भी, तो ये साथ में यहाँ पे एक डोर जो बाकी देखें अभी ये काम जैसे रहता है, यहाँ पे एक उसके ऊपर कवर आता है ना, वो उन्होंने लगाया नहीं तो ये लाजम अभी कुछ थोड़ा काम बाकी है तो वो लगाएंगे। तो यहाँ पहले ग्लास का हाफ ग्लास था, किक प्लेट का ये डोर लगा हुआ था तो ये चेंज करके हमने ये लगा दिए सॉलिड इस किक प्लेट के साथ में। उसके बाद यहाँ पे ये देखें जी, ये आ रहा है ये हमाम का बाथरूम का दरवाज़ा था, इसकी साइडें ये पेंटिंग की रहती थी तो वो भी कंप्लीट हो चुकी हैं। और उसके बाद ये यहाँ पे 6 डोर इस विला में ग्राउंड में हमारे थे और 7 ये इसमें ऑफ ग्लास लगेगा, अभी ग्लास लगाया नहीं है तो ये भी अनकम्प्लीट है। बहरहाल ग्लास का जब प्रोसेस स्टार्ट होगा, जो जहाँ पे विंडो में भी ग्लास लगाने वाले हैं, जो बाथरूम्स के हैं वहाँ पे एग्जॉस्ट फैन लगते हैं, वो कुछ ग्लास क्रैक्स हो गए थे तो वो कर रहे हैं। तो ये थोड़ा स्कर्टिंग का जो काम रहता है ना, जैसे ही हमारा ये एरिया क्लियर होगा, यहाँ पे स्कर्टिंग लगेगी इसकी मार्बल की, तो ये फिर उसके बाद में फाइनल होगा। ये मैंने कहा चलो इस फाइनली मैं आपको ये दिखा रहा हूँ डोर्स का। ये डोर भी कंप्लीट हो चुके थे, ये तो ऑलरेडी हमने रिमूव किए थे और इसको फिक्स कर दिया था। जो नीचे डोर लगाए हैं वो ये डिज़ाइन के लगे हैं जी, थोड़ा शायद 19-20 फ़र्क हो, डिज़ाइनिंग सेम है। तो इसके ही ये जो डोर लगा है इसके बाकी ये 3 डोर दूसरे डिज़ाइन के हैं। और फाइनली ये हमारा लास्ट में जो डोर लगाया है ये बाथरूम का है। तो ये देखें जी, ये भी कंप्लीट हो गया, इसका सिलिकॉन वगैरह जो लगाने वाला था वो भी हो गया। तो पेंडिंग क्या है कि ये कवर आता है इसका स्पिंडल का, तो ये लगवाना है इंशाल्लाह। बाकी हमारा ये 100% इसका काम डोर्स का कंप्लीट है। तो दुआ में याद रखिएगा जी, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ये जो आप ब्लैक वाला देख रहे हैं ना, ये इसका शेड, ये मैंने पहले भी बताया कि ये मूव कर देंगे, जैसे ये पूरा क्लीनिंग वर्क शुरू होगा तो उस वक्त ये मूव कर दिया जाएगा। तो दुआ में याद रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, जो जैसे इनका थ्रेशोल्ड वगैरह होगा इंशाल्लाह आपसे वो भी शेयर किया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही था, अल्लाह हाफिज़।